कॉर्पसेल्स या कणिकाएं 3 टाइप की थी, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स। सबसे पहले हम देख रहे हैं आरबीसी। इसका फुल फॉर्म क्या होता है? रेड ब्लड कॉर्पसेल्स या लाल रुधिर कणिकाएं, या आरबीसी को हम एरिथ्रोसाइट्स भी कहते हैं। आरबीसी ब्लड में पाई जाने वाली सभी कणिकाओं या कॉर्पसेल्स में से सबसे ज्यादा संख्या में पाया जाता है, लगभग 95%। इसके बाद प्लेटलेट्स और सबसे कम संख्या होती है डब्ल्यूबीसी की। तो कणिकाओं की अगर हम संख्याओं का ऑर्डर देखें नंबर का, तो सबसे ज्यादा संख्या में होती हैं आरबीसी, उससे कम प्लेटलेट्स या इन्हें कहते हैं बिंबाणु, और सबसे कम संख्या होती है डब्ल्यूबीसी की। और अगर यही क्रम हम साइज का देखें कि आकार किसका कैसा होता है, तो सबसे बड़ा आकार होता है